मॉर्निंग क्लास 10 स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन फिजिक्स क्लास। टुडे वी विल स्टार्ट आवर न्यू चैप्टर, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट। दिस इज आवर सेकंड चैप्टर दैट इज रिलेटेड विथ इलेक्ट्रिक करेंट, एंड वी विल स्टार्ट फ्रॉम टुडे। एंड वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन फिजिक्स क्लास वंस अगेन। एंड नाउ वी विल डिस्कस टुडे अबाउट मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट एंड सम टर्म्स रिलेटेड विथ इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट। एंड नाउ हियर इज लुक एट ऑल ऑफ यू लुक एट ऑन द व्हाइट बोर्ड। हियर इज गिवेन टर्म, द फर्स्ट टर्म इज मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट। दिस इज द डेफिनेशन। ओके, द टर्म मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट मीन्स दैट एन इलेक्ट्रिक करेंट फ्लोइंग इन अ वायर प्रोड्यूसेस ए मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट। सपोज दैट यू हैव टेकन अ वायर एंड यू have to pass through the electric current through the wire, and after some time you will see that you will visit that the magnetic effect produced in the electric current, that is electric wire, this phenomena, this process is called magnetic effect of electric current. That means once again that magnetic field produced in an electric current through the electric current in the wire is called magnetic effect of electric current. Okay, and now there is a magnet is the common in this chapter, and now we will discuss about what is a magnet. Okay, a magnet is an object which attract pieces of iron, nickel, steel and cobalt. In other words, you will say that a magnet is a substance that attracts magnetic substance like iron, nickel, steel and cobalt. Okay, this and here is iron, nickel, steel, cobalt are magnetic substance. If you have to ask any person, then the answer will be magnetic substance will be iron, nickel, steel and cobalt. Okay, and now magnetic field. Okay, the space or the region surrounding a magnet where its influence can be felt is called magnetic field. Okay, here is once again I would like to explain you that the space or region that is surround a magnet. Suppose that you have a magnet and you put on the your reading table, and there is some iron fillings, you sprinkle some iron fillings near the magnetics, then near the magnet, and after some time you will see that iron fillings are attracted towards the magnet. This will be the some extent of distance, and some distance the iron fillings, all iron fillings are attracted toward the magnet, but there will be distance after that, there will no any attraction between the iron fillings and the magnet. So there is given that the surroundings of magnet, the area, the region around the magnet where its influence can be felt is called magnetic field. Okay, and now magnetic field lines. Okay, the magnetic field lines are the lines drawn in a magnetic field, okay, along with a north magnet pole would move. The SI unit of magnetic field is Tesla. Tesla is the SI unit of magnetic field. This is important for the one mark question, and so we listen and also remember this one. And now some properties of magnetic field lines. Okay, very important topic is properties of magnetic field lines. The first property is that I would like to explain you with an picture and with a demonstration of a magnet. There is given first topic is first magnetic field properties of magnetic field is given. The magnetic field lines originate from the north pole of a magnet and end at its south pole. Originate means start. The magnetic field lines start from the north pole and it will be end its at its south pole. Here is the magnet. Here is the north pole and south pole. In each and every magnet there will be two poles, north pole and south pole. Okay, and here is given these are magnetic field lines. Okay, these are magnetic field lines. This one and this, all these are magnetic field lines given. The question, the properties says that magnetic field line starts from the north. Here is the north pole and these are the starts. Here is also north pole. This one starts from the north pole and it also end to the south pole. All these are goes to the south pole. These were the
magnetic field lines and goes to the south pole. It starts from the or originate from the north pole. Okay, this states the first statement. Okay, and second one is the magnetic field lines come closer to one another near the pole of a magnet. Okay, magnetic field lines come closer. Here is the magnetic pole. Okay, the strength of a magnet is maximum at the pole. Here is the magnetic pole at the north pole, at the south pole. They are very close. There it is given. The magnetic field lines are there close at the magnet. But whenever they comes out from the pole, here is given the magnetic field lines come closer to the one another near the pole. Pole at pole, there is a closer. There will be closer distance between two lines are very few, short distance. And but when they comes out from the pole, the distances are already distance are very large distances takes place here. Here is also large distance are increases. And okay, and so this it is given the magnetic field lines come closer to one another near the pole of a magnet. Okay, and but they are widely separated to other places. And other places here, as soon as it comes out from the pole, they wide separated. Okay, these are also separated. And this states the second property of a magnet, magnetic field. Okay, and third one is the magnetic field lines do not intersect one another. These are magnetic field lines here, all magnetic field lines, they do not, here we see that, we also see that they do not, any magnetic field lines intersect or cross to each other. Okay, here is the, it is given no one any magnetic field lines are cross or intersect to each other. So this states the third property of a magnetic field lines. Once again I'd like to invite and I'd like to express you in Hindi. आप सबको पुनः physics class में आप सबका welcome है, स्वागत है. Good morning आप सबको, शुभ प्रभात. और physics में आज हम लोग पढ़ेंगे magnetic effect of electric current. हिंदी में कहते हैं इसको चुंबकीय, विद्युत का चुंबकीय प्रभाव क्या होता है उसको, उसे हम लोग देखेंगे. और इसी के एक एक करके वन बाय वन टर्म्स हम लोग देखेंगे. ये हमारा नया चैप्टर, सेकंड चैप्टर फिजिक्स का है. और अच्छी तरह से वाच कर, इस चैप्टर से बहुत ही क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, इसलिए बिल्कुल ध्यान से आप वीडियो वाच कीजिएगा और वाच करके इसे लिख करके नोट कीजिएगा. और मेरी कॉपी में, फिजिक्स की कॉपी में आप दिखलाएंगे भी इसे. तो देखिए गौर से इसे आप देखिए फिर से एक बार, मैं समझा दूँ आप सबको. ये हमारा टर्म है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट, मतलब इसका कह सकते हैं क्या, चुंबकीय, विद्युत का चुंबकीय प्रभाव. ठीक है, कह सकते हैं हम लोग क्या, तो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट को विद्युत का चुंबकीय प्रभाव. तो आप देखें क्या लिखा हुआ है कि मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इसका मतलब हुआ क्या, किसी कंडक्टिंग वायर, किसी वायर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई करते हैं, फ्लो कराते हैं, किसी विद्युत तार के अंदर इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई होता है, फ्लो करता है, उसके अंदर धारा प्रवाहित होती है, इसके बाद एक मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है, मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है. तो इस फेनोमेना, इस प्रोसेस को, इस विधि को, इस क्रिया को हम कहते हैं मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, मतलब विद्युत का चुंबकीय प्रभाव के नाम से ये जाना जाता है हिंदी में. ठीक है, दूसरा है मैग्नेट. मैग्नेट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप जान सकते हैं, नीचे क्लास में ही पढ़ेंगे 7-8 में मैग्नेट के बारे में. हिंदी में चुंबक किसे कहते हैं हम लोग. ए मैग्नेट इज एन ऑब्जेक्ट, एक ऐसा वस्तु है मैग्नेट जो अपने आसपास आयरन, निकेल, स्टील और कोबाल्ट, इनसे बनी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करता है, अट्रैक्ट करता है, अपनी ओर आकर्षित करता है, उसे हम मैग्नेट कहते हैं. दूसरा आगे फिर देखिए मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय कहते हैं हम लोग का, चुंबकीय जो क्षेत्र है उसे कहते मैग्नेटिक फील्ड. ये है एक ऐसा स्पेस, एक ऐसी जगह है, ये किसी मैग्नेट के आसपास का जगह जहाँ तक उसका असर पड़ता है, उस क्षेत्र को कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड. जैसे अब एक मैग्नेट को मान लीजिए, बार मैग्नेट जैसे यहाँ पे है, टेबल पर रख दिए हम लोग, आसपास कुछ लोहे के टुकड़े रख दिए हम लोग, और भी मैग्नेटिक सब्सटेंस रख दिए. आप देखें कुछ सीमा तक, कुछ दूरी तक के जो मैग्नेटिक सब्सटेंस होंगे, चुंबकीय वस्तु, उनको अपनी ओर खींच लेगा वो, और खींचने के बाद कुछ दूरी तक, लेकिन बहुत दूर तक जो रखे हुए हैं उनको नहीं खींचा. तो जितनी दूरी तक वो मैग्नेटिक सब्सटेंस को खींच पाता है, उस क्षेत्र को हम कहते हैं, उस रीजन को कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड कहेंगे हम लोग. ठीक है, आगे देखिए एक चीज़ और, मैग्नेटिक फील्ड का एक यूनिट होता है टेस्ला, इंपॉर्टेंट है ये, 1 मार्क्स के क्वेश्चन में आता भी है परीक्षाओं में, ध्यान रखेंगे. अब आगे है प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. मैग्नेटिक फील्ड जो चुंबकीय क्षेत्र हैं उसके कुछ गुण होते हैं, प्रॉपर्टीज होते हैं, करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, वो हम जान लें. तो पहला है क्या, द मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स ओरिजिनेट
कह रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है, चुंबकीय रेखाएं, जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, वो उत्तर ध्रुव से, ये नॉर्थ पोल का उत्तर ध्रुव से स्टार्ट होता है, चलना शुरू करता है और दक्षिण ध्रुव में जाकर के ये समाप्त, देखिए यहाँ चलना शुरू कर रहा है एरो से, आप देखेंगे इस तरह से, और ये दक्षिणी ध्रुव में समाप्त होता है। यहाँ भी देखिए नॉर्थ पोल शुरू होता है, ये साउथ पोल की तरफ जाकर के खत्म होता है, नीचे भी ऊपर भी आप देख सकते हैं। और इसे एक्सपेरिमेंट के सारे हमें बताया हूँ आपको, अब ध्यान से देखेंगे, ये मैग्नेट है एक, उसका नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है, छड़ वाला चुंबक है कहते हैं इसको हम लोग, और इसी को बार मैग्नेट भी कहते हैं हम लोग इंग्लिश में से। तो ये दूसरा कह रहा है कि द मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स कम क्लोजर टू वन अनदर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स पोल जहाँ होता है ध्रुव, इसे कहते हैं हम रसन, ये उत्तर ध्रुव या दक्षिण ध्रुव, ध्रुव के पास देखिए मैग्नेटिक फील्ड क्लोज नज़दीक नज़दीक है, जैसे ही इन पोल से दूर जाता है वो दूर, उनके बीच की दूरी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स के बीच की दूरी बढ़ते जाती है, स्प्रेड आउट कह रहा है कि सेपरेट वाइडली चौड़ाई बढ़ती जाती, दूरी बढ़ते जाती है। यहाँ भी देखिए यहाँ नज़दीक है, और जैसे जैसे ऊपर की ओर जाता है दूरी बढ़ती है, वैसे पोल से दूर जाता है वैसे दूरी बढ़ती जाती है, नीचे हो या ऊपर आप देख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हम देख सकते हैं वाइडली सेपरेट होता है, अलग अलग होता है, मतलब पोल पर। आप एक चीज़ और जान लीजिए कि किसी मैग्नेट के पोल पर सबसे अधिक उसकी शक्ति होती है, ठीक है। और फिर ये तीसरा है, द मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू नॉट इंटरसेक्ट वन। देखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आप देखेंगे कहीं भी कोई ऐसे, ये जो लाइन मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमने जो खींचा है, कभी दूसरे क्रॉस नहीं, कभी एक दूसरे काटेगा नहीं, वो क्रॉस नहीं करेगा, एक दूसरे पर इंटरसेक्ट नहीं करेगा, कोइंसाइड नहीं करेगा, एक दूसरे पर चढ़ेगा नहीं वो, इस तरह से आप देखेंगे। तो इस तरह से ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स के प्रॉपर्टीज हो गए, ये कुछ विशेषताएँ उनकी करेक्टरिस्टिक्स हो गए, और इन सभी बातों को आप ध्यान से देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। और ये पहले जो इंपॉर्टेंट टर्म्स थे उनको मैं बताया, और मैं आशा करता हूँ सब आप वीडियोस देखेंगे और अपनी कमेंट देंगे और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, और फिर इसे लिख करके अपने कॉपी में आप दिखलाएंगे भी, ठीक है, इसका ध्यान रखेंगे। और फिर से आप सबको एक बार फिर से गुड मॉर्निंग, ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू, हैव ए नाइस डे टू ऑल ऑफ यू, थैंक यू।